नमस्कार दोस्तों, मिस्टर सिंह मैकेनिकल में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास डीडी फ्री डिस्क का एक सेटअप बॉक्स है जिसमें साउंड नहीं आ रहा है। आप देख सकते हैं पिक्चर बिल्कुल क्लियर है और जबकि साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों चलिए इसको चेक करते हैं। दोस्तों 4558 की पिन नंबर 8 VCC पिन है जिस पे हमें कोई वोल्ट नहीं मिल रहा है। तो और ये यहाँ पे 15 वोल्ट की सप्लाई होती है, 15-16 वोल्ट। तो ये सप्लाई इस आईसी को जाते हैं और इस सप्लाई से लेके इस आईसी की पिन नंबर 8 तक के बीच में 33 ओम का एक रेजिस्टेंस लगा रहता है जो कि इस जगह पे होता है, ये यहाँ पे। तो अगर मैं इन दोनों पिनों को शॉर्ट कर दूँ, ये रेजिस्टेंस यहाँ से उखड़ा हुआ है, जलने के बाद ये यहाँ से उखड़ गया। तो अगर इसको शॉर्ट कर दूं तो साउंड आ जाएगा, चली जाएगी। ये देखिए दोस्तों। खेलने जा रहे हो? ये देखिए दोस्तों साउंड आ चुका है। लीव्स को ऊपर करना नहीं, हाँ बिल्कुल नहीं। अगर हम इस रेजिस्टेंस को दूसरी चेंज कर देते हैं तो यहाँ पर साउंड मिल जाता है। तो मैं भी रेजिस्टेंस चेंज कर लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मेरे पास एक दूसरा निकला हुआ कार्ड पड़ा है। तो इसमें से मैं 33 ओम का एक रेजिस्टेंस निकाल लेता हूँ। ये यहाँ पर रेम आईसी के पास में 33 ओम का एक रेजिस्टेंस ये लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों हमने रेजिस्टेंस को निकाल लिया है। अब हम इसे अपने कार्ड में यूज करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये रेजिस्टेंस यहाँ पर इस जगह पर लगा होता है। तो ये हमने लगा दिया है और अब हम इसको एक बार क्लीन करके इसको चेक करेंगे, देखते हैं यहाँ पर भी हमें VCC वोल्ट मिलते हैं या नहीं। तो दोस्तों इसके बीच में थोड़ा सा डस्ट है, तो इसको मैं चिमटी की मदद से साफ कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, हमने सेट को सप्लाई दे दी है और साउंड भी आ चुका है। देखिए दोस्तों, रेजिस्टेंस पर जो वोल्टेज आ रहे हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं 15.71 के आसपास हैं और रेजिस्टेंस के दूसरे सिरे पर 15.70 के आसपास। और 4558 की पिन नंबर 8 की बात करें तो आप यहाँ पे भी वोल्टेज देख सकते हैं। यहाँ पर भी हमें 15.70 के आसपास वोल्टेज मिल रहे हैं। तो दोस्तों आपके पास अगर कोई इस तरह की प्रॉब्लम हो तो आपको ये ढूंढने की ज़रूरत नहीं है कि 4558 को किस रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पे सप्लाई मिल रही है। तो आप यहाँ से देख के उसको रिपेयर कर सकते हो। और दोस्तों अगर साउंड में डिस्टरबेंस वगैरह हो तो 4558 की सप्लाई कम हो सकती है, उसकी वजह से भी ये फॉल्ट आता है। और इस पोजीशन में भी ये रेजिस्टेंस ख़राब निकलेगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।